हेलो फ्रेंड्स, ये है हेवल्स का न्यू 3 लीटर का इंस्टेंट गीज़र। इसमें आपका 1 मिनट में ही पानी लगभग पूरा गर्म हो जाता है और आपको इंस्टेंटली ही हॉट वाटर मिल जाता है। चाहे आप उससे नहाइए या बर्तन धोइए, कुछ भी कीजिए। और मार्केट में ये आपको वैसे एमआरपी तो इसकी 4700 रुपीज़ है, पर आप इसे मतलब शोरूम से थोड़ी सी बार्गेनिंग करके या शॉपकीपर से 4200 तक परचेज कर सकते हैं। और हेवल्स काफ़ी अच्छा